नमस्कार रश्मिस्किचेन रे आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। आज आम तैयारी करबा चाइनीज वर्मिसेली माने सिमई को आम चाइनीज उपाय रे तैयारी करबा। यह एक बहुत ही भल ब्रेकफास्ट आइडिया। तेबे चलंतु आरंभ करबा। गोटे कड़ाई गरम करबा, सेतिरे आमे 3 रु 4 टेबल स्पून तेल देले। जेहेतु मु 4 कप सिमई नेछि सेति पय 4 टेबल स्पून तेल नेली। एबे आमे सेतिरे पियाज पकेबा। पियाज को तेल रे भाजिबा। पियाज आमर भाजी हो गलानी। एबे हमें सेतिरे काटिक रखिथिबा कैप्सिकम पकेबा। आपण निजर मनपसंदर सब्जी एथरे पकई पारंती, जेमति कि गाजर, बीन्स, फूलकोबी एक्सेट्रा। एबे हमें सेतिरे बीन्स काटिक रखिथिले सेडा हम पकेबा। छोट छोट साइज रे बीन्स पकेइछे। आपण चाहिले मटर मध्ये पकई पारंती। विभिन्न प्रकार वेजिटेबल एथरे हमें ऐड करि परिबा। एबे हमें टमाटो पकेबा। टमाटो गोटे रु 2टा हमें पकेबा। भल भाव में भाजवा को छाड़ा। एबे हमें कंचा लंका पकेले भल भाव में भाजीदबा। टमाटो को सॉफ्ट हवा पर्यंत और परिवा गुड़िक भल भाजीवा पर्यंत आम ताको भाजीबा। पाखापाखि 2 रु 3 मिनिट गैस रो फ्लेम को सिम रे रख देथिबा। परिवा हमर भाजी हे गलानी। एबे हमें 4 कप सिमई पकई देले। देखंतु सिमई को परिवा सांगरे मिसई की भाजी दबा। एटा कंचा सिमई, सिमई आगुरु भजा हेई नाही। सिमई को परिवा सांगरे 2 मिनिट पर्यंत भाजीबा को छाड़िबा। गैस रो फ्लेम को सिम रे रखिबा। एबे हमें सेतिरे अल्प हलदी पकेबा। भल भाव में गोलई दबा। एबे हमें सेतिरे गरम करके रखिथिबा पानी पकेबा। आमे कंचा पानी जमा भी दबानी। कंचा पानी रे सिमई कादुआ हबार संभावना अछि। गरम पानी पकेबा। हेले सब बेले जो कप रो माप रे आपण सिमई नेथिले सेई कप रो माप रे 2 गुण पानी दियंतु। माने जदी गोटे कप सिमई नेथिले ताहले 2 कप पानी नियंतु। एठारे आमे 4 कप सिमई नेथिले तेनु आमे 8 कप पानी नोचे। भल भाव में गोलई दबा। गैस रो फ्लेम को हाई रे रखिबा। एबे हमें सेतिरे लूण पकेबा स्वाद अनुसार। पाखापाखि 1 चम्मच रो 1.5 चम्मच पर्यंत लूण आम एथिरे पकेबा। भल भाव में गोलई दबा। गैस रो फ्लेम को हाई रे रखिथिबा और पानी को सिमई संगे फुटिया पे छाड़िबा। एबे हमें सेतिरे टमाटो केचप पकेबा। जेहेतु आम एटा चाइनीज उपाय रे तैयारी करछे तेनु आम चाइनीज फ्लेवर दबा। सेतिरे आम टमाटो केचप बा टमाटो सॉस आम एथिरे पकेबा 1 चम्मच। एबे हमें सेतिरे सोया सॉस पकेबा 1 चम्मच।
आपण जदि चाहिए ताले ग्रीन चिली सॉस किंबा रेड चिली सॉस मध्य आपण एथिरे पकई परिबे किंतु जदि आमे पिलामानक पई करछे ताले एति डायक आमे अवॉइड करबा बा कंचा लंका को मध्य अवॉइड करबा। एबे आमे भल भाबरे गोळै दबा गैस रो फ्लेम को सिम रे रखिबा एवं ताकू घोड़े की 2 ରୁ 3 मिनिट पर्यंत ताकू आमे सिझिबा पई छाडिबा। दुई मिनिट हो गलानी। एबे आमे मझरे मझरे चेक करबा ताकू गोळै दबा पुणी थरे सेही पर भाबरे 2 मिनिट पर्यंत पुणी थरे सिझिबा पई छाडिबा गैस रो फ्लेम को सिम रे रखिकी। देखंतु आमर सिमे एकदम रेडी हो गलानी। सिमे परफेक्टली सिझी जाइए और पानी मध्य किछि भी नहीं। एबे हमें ताको घोड़े दबा और 2 मिनिट पर्यंत एमिति रहिया को दबा। ए भितर सिमे एकदम खोला खोला हो जाए गैस रो फ्लेम को एकदम बंद कर दबा। एबे हमर सिमे रेडी हो गलानी। एबे हमें गार्निशिंग करबा ता ऊपर किछि पियाज पत्र काटी रखथिबा सेटा हमें पकेबा एवं किछि गोलमरच गुंड पकेबा। देखो हमर सिमेई नूडल एकदम रेडी हो गलानी। एबे ताऊ हमें गरमा गरम परसी दबा। जदि आपण मानक ए वीडियोटी भल लागला तार लाइक करंतु शेयर करंतु कमेंट बॉक्स रे निजर अनुभव लिखिया पई केबे भी भूलंतु नहीं। सब्सक्राइब करनथले करि नियंतु। रहुची नमस्कार।